ये हम जो जोत लगाने आए थे गांव में, वहीं खेतों में है। हमारा खेतों में छोटा सा तीर्थ बना हुआ है। वहीं पर ये साइड में जो पीपल का पेड़ था ये दिख रहा था, इसके नीचे ही हमारा छोटा सा थान बना हुआ है जिस पर हम जोत लगाते हैं अपने पितरों की। ये चारों तरफ हरियाली है। गेहूँ बिल्कुल कटाई के लिए तैयार हो रहे हैं। ये ईंख है छोटा छोटा, जो बड़ा होकर गन्ने का रूप ले लेगा। ये उधर ट्रैक्टर से ज़मीन को तैयार कर रहे हैं आगे ज्वार वगैरह बोने के लिए। ये ट्यूबवेल है सामने जो आपको दिखाई दे रहा है, और यहाँ कुछ रिचुअल हो रहे हैं। यहाँ पे जैसे जोत वगैरह लगा रखी है।